अब आप जितना भी ट्राई कर लो, जब भी घर में राइस बनते हैं तो हर बार थोड़े बच ही जाते हैं। एंड आई बेट अगर आपने ये लेफ्ट ओवर राइस की रेसिपी एक बार ट्राई कर ली तो नेक्स्ट टाइम आप इंटेंशनली एक्स्ट्रा राइस बनाओगे जस्ट फॉर दिस सुपर टेस्टी और हेल्दी कोकोनट जागरी फेनी। दिस रेसिपी इज़ मेड ऑफ बेसिक इंग्रेडिएंट्स जो इजीली अवेलेबल होते हैं घर पे एंड इज़ रेडी इन नो टाइम। Details are mentioned in caption below and don't forget to save it because it's just so good.